पैसे नहीं होते थे तो दूसरे से कर्ज लेना पड़ता था कि 50 रुपए दे दो, मेरे रिश्तेदार हॉस्पिटल में है, मुझे वहां जाना है। पर आज महिलाएं सीधा एक झोला उठाती है और सीधा हॉस्पिटल चली जाती है। अरविंद केजरीवाल जी ने अगर एक व्यक्ति, एक महिला के आने जाने के 20 रुपए बचते हैं तो महीने के 600 रुपए उसके सीधा उसके पास सेविंग बचते हैं। दूसरी बात, हमारी बिजली, हम सब पहले बहुत परेशान थे। कभी गर्मी में 4000, 3000, 6000 रुपए कमाते थे और 2200 रुपए, 2300 रुपए के बिल आ जाया करते थे। एक नॉर्मल आदमी की बिजली की खपत कितनी है?